तो ये है घुटने की प्रॉब्लम में करने वाला एक ऐसा तरीका जिससे हाथों हाथ आराम मिलता है। और इसको करना क्या है, देखो ऐसे लपेटना है पूरा ढंग से 2-3 बारी। आगे आ जाओ। और हर एक 3-4 उंगली के बाद में इसको ऐसे, ठीक है, ये देखो ऐसे अच्छे से लपेटना है पूरे तरीके से। ठीक, बहुत लोग वीडियो बनाते हैं रस्सी के साथ में ना, कि ऐसे लपेटना। एक मैंने अभी देखी थी एक वीडियो एक आदमी रस्सी लपेट करके ऐसे घुटने पे और वो उल्टा होकर के लेटा हुआ था। वो बिल्कुल गलत है। ब्लड सर्कुलेशन का फ्लो ऐसे है, आप समझ रहे। अगर आप रस्सी बांध के ब्लड सर्कुलेशन का फ्लो पीछे की तरफ चलाएंगे तो कोई लॉजिक नहीं है इस बात पे। अब इसमें होता क्या, देखो मैं बताता हूँ। होता ये है कि मान लो मैंने ये बांध दिया, ठीक। अब होगा क्या कि इनके दिमाग को बार बार एक मैसेज मिलना शुरू होगा कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ चल रही है और यहाँ पर जितने भी खून का प्रेशर है, मतलब बहाव है, वो सारा का सारा यहाँ पहुँचाओ। तो अभी क्या होता है ऐसे टाइम पे शरीर देखिए क्या प्रक्रिया करता है, कितनी नेचुरल है। ये पकड़िए, इसको पकड़िए आप इसको, कोई बात नहीं, इधर से पकड़िए। अब शरीर को ये लग रहा है कि दिमाग को ये लग रहा है कि यहाँ पर कोई चोट लगी है, तो वो क्या कर रहा है, वो सारा ब्लड यहाँ पर पहुँचा रहा है फटाफट एकदम से। होगा क्या, जैसे ही मैं इस रस्सी को खोलूँगा, रस्सी खोलते ही जितना भी बॉडी के अंदर न्यूट्रिशन है जो चाहिए असल में, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, वो सारा का सारा घुटने से होता हुआ जाएगा। तो यहाँ पर जो इनके दर्द है, जो ब्लॉकेज है, वो खुल जाएगी। इससे क्या हो रहा है कि नसें ब्लॉक हो गई हैं, हमने नसों को पकड़ के ब्लॉक कर दिया। अब नसें क्या करेंगी कि उनको ब्लड नहीं मिलेगा तो वो फूलेंगी, ऑटोमेटिक प्रेशर एकदम से आएगा पीछे से, ठीक है। तो और अगर हम और ज़्यादा लाना चाहते हैं तो इसको ऐसे 1-2 कम से कम 20-25 बारी अंदाजे से, थोड़ा हल्के से, ठीक है, ऐसे आपको करना होता है। वैसे तो मैं आपको बताऊं, मैं किसी को थेरेपिस्ट नहीं बनाता हूं ये वीडियो दिखा करके, और आप घर पे ना ही करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि घुटने का मामला है। और ये जो मामला होता है, देखा जाता है कि 40 की उम्र के बाद ज़्यादा देखा जाता है। और अगर कभी आप थेरेपिस्ट बन के किसी बुज़ुर्ग को करने घर पे और लेने के देने पड़ गए, तो फिर ये मत बोलना कि सर हमने तो आपकी वीडियो देख करके करा था और आपने जैसे बताया वैसे तो हुआ नहीं। भाई ऐसे थेरेपिस्ट बन जाते तो फिर तो बात ही क्या है, ठीक है ना। तो ऐसे थेरेपिस्ट नहीं बनना है। देखो, देख करके समझो। अगर आपको लगता है कि आप कर सकते हैं तो बिल्कुल करिए, नो डाउट, कोई ऐसा इशू नहीं। मगर हाँ, आपको अगर ऐसा लगता है कि भाई कहीं कोई कन्फ्यूज़न है, नहीं समझ में आ रहा है, कमेंट कर दो, फ़ोन कर लो। मैं फ़ोन नहीं उठाता हूँ तो कोई ना कोई स्टाफ में से उठा लेगा फ़ोन, ठीक है। तो इस तरीके से हम घुटने का ट्रीटमेंट करते हैं। अच्छा, अब मैंने ये रोका है, इसका एक टाइमिंग है। टाइमिंग है 1 मिनट का। आपको 1 मिनट इसको होल्ड करना होता है, उसके बाद इसको खोलना होता है, ठीक है। तो कुछ ऐसी टेक्निकल चीज़ें होती हैं जो आपको समझ नहीं होती। पहले हम एक घुटने में करते हैं, अगर दूसरे घुटने में प्रॉब्लम है तो हम दूसरे में भी करते हैं, ठीक है। जिस घुटने में प्रॉब्लम होगी हमें उसमें ही करना होता है, जो घुटना ठीक है उसमें नहीं करना होता, ठीक है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि घुटने में सूजन ना हो, चोट ना आई हो, मोच ना लगी हो। इसके लिए अलग तरीके के उपाय हैं जो हम ऐसी स्थिति में करते हैं जहाँ पर आपके पास बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं, कोई डॉक्टर नहीं है, कोई मेडिसिन नहीं है, इस तरीके की कोई मेडिकल सर्विस नहीं है कि आप फटाफट ठीक हो जाए। तो ऐसी सिचुएशन में हम ये वीडियो के माध्यम से आपको बताते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको मेरी बात समझ में आई होगी। आज के लिए इतना ही। फिर भी कोई इंक्वायरी हो तो आप कॉल करके उस बारे में बात कर सकते हैं। नमस्कार।